बिन देखे कोई ठहरा न सामने, आते ही इसके देखो सबके चेहरे उतर गए। ये बला कौन है, इसका नाम है क्या, रहती है कहाँ, करती काम है क्या। हीरे जैसी आंखों वाली कौन है वो, सोने जैसी बालों वाली कौन है वो, चांदी जैसे रंगों वाली कौन है वो, धीमी धीमी चालों वाली कौन है वो।